এইগুলো আছে এখানে। তো আমরা একটু গুড মর্নিং ফ্রম চেরাপুঞ্জি। তো বেসিক্যালি দ্য থিং ইজ আজ হম লোক যা রে শিলং ব্যাক আর ফিলহাল বহুত সারে স্টপস হে উধর পে রুকেঙ্গে, জেসে কোই কুছ ফলস হে ও দেখনা হ্যায়, ফির সিক্রেট ফরেস্ট বোল কে এক জগহ হ্যায় উধর পে জানা হ্যায়। তো বেসিক্যালি ইয়ে রহা হম লোগো কা হোটেল। তো লুকস প্রিটি নাইস অ্যান্ড সার্ভিস, ভেসা কুছ সার্ভিস নাই হ্যায় বাট রুম ইজ অলসো প্রিটি নাইস। মে নাম দিখা দেতা হুঁ, তো বিবিয়োগ টুরিস্ট লজ নাম হ্যায় হোটেল কা, মাচ রেকমেন্ডেশন। তো আ সকতে হো, রুমস আর কোয়াইট নাইস আর বিহেভিয়ার ভি আচ্ছা হ্যায়। খানা রেস্টুরেন্ট নেই হ্যায় হোটেল পে, আপকো বাহার জাকে খানা পড়েগা, বাট ঠিক হ্যায় জো আপকা রেস্টুরেন্ট হ্যায় ও ভি জাদা দূর নেই হ্যায়। তো বেসিক্যালি সব কুছ আপলোড হো রহা হ্যায় গাড়ি মে অ্যান্ড উই উইল বি লিভিং। তো দেখি, তো দিস ইজ দ্য নেম বিবিয়োগ ট্যুরিজম লজ, কাম রেস্টুরেন্ট রেস্টুরেন্ট নেই হ্যায় ঠিক হ্যায়। দিস ইজ দ্য ফোন নম্বর, আই থিঙ্ক, আই ডোন্ট নো ইফ দিস ইজ ওয়ার্কিং অর নট। আর ইয়ে রহা হোটেল আপ লোগো কা, মতলব হম লোগ যাহাঁ পে ঠেহরে থে, আর ইয়ে রহা গাড়ি হম লোগো কা মহিন্দ্রা মহারাজ, বহুত কমফর্টেবল কার হ্যায়, বহুত কমফর্টেবল কার হ্যায়। আর ড্রাইভার কা ভি মে নম্বর দে দুঙ্গা, ইয়ে রহা নম্বর ড্রাইভার কা, আর ড্রাইভার সে বাত মে করবা দুঙ্গা। বহুত সারে রিকোয়েস্ট থে গাড়ি বাড়ি কো লেকর, বাট দিস ইজ এ ভেরি কমফর্টেবল কার, মাস্ট টেল ইউ। তো ভাই ফিলহাল আয় হ্যায় কেভ দেখনে কে, মসমই কেভ। তো ফিলহাল ভিতর যায়গে অ্যান্ড তো ভিতর যেতে পহলে ফির বাত করি, কিন্তু আই ডোন্ট নো এনিথিং অবাউট দিস কেভ। তো ভিতর যাকে এক্সপ্লোর করেনে, সো লেটস সি। টিকিট ইজ ফর 20 rupees, আর ক্যামেরা ফ্যামেরা লে আনে কে লিয়ে আপকো এক্সট্রা পয়সা পেমেন্ট করনা পড়েগা, আই এম নট ক্যারিং এ ক্যামেরা রাইট। তো জো ভি হ্যায়, তো ফিলহাল উই উইল বি এন্টারিং দ্য কেভ আর এক্সপ্লোর করেনগে ইসকো। তো বেসিক্যালি দ্য থিং ইজ ইধার পে টেম্পারেচার ড্রপ হুয়া হ্যায়, কোই 2-3 ডিগ্রি তো ড্রপ হুয়া হ্যায় হি হুয়া হ্যায়। তো দিস ইজ দ্য কেভ, আর ফিলহাল ভিতর যায়গে কেভ কা আর এক্সপ্লোর করেনগে, সো লেটস সি। তো ফাইনালি ইনসাইড দ্য কেভ, মতলব থোড়াই ঘুসে হ্যায় অভি ভিতর যায়গে। তো বহুত ন্যারো হ্যায় কেভ, তো বো রহা জো এন্ট্রেন্স হ্যায় উধর সে আকে জো ইধর পে আপকো জানা পড়তা হ্যায়, অ্যান্ড ওয়াটার ভি ড্রিপ হো রহা হ্যায়। আর দিস ইজ দ্য ফার্স্ট টাইম ফর মি ইন এনি কেভ, তো অলগ এক্সপিরিয়েন্স হ্যায়, অলগ ক্যা বলতে অলগ জো ভি হ্যায়। তো জো ভি, তো ফিলহাল যাতে আর কোই জা নাই সকতা হ্যায়, বহুত ন্যারো হে রাস্তা, ও মাই গড, তো ফিলহাল মেরে পিছে আদমি হ্যায়, মেরা দোস্ত লোক কোই নেই আ রহা হ্যায়, মেয়ে আকেলা হি যা রহা হুঁ সামনে। তো ফিলহাল এক্সপ্লোর করতে অ্যান্ড দেখতে, ও মাই গড,
करीब करीब एक केव हम लोगों ने कवर कर लिया है। नहीं, आई मीन द मिडल। अभी भी जो एग्जिट है वो नहीं मिला है। तो आह माय गॉड, तो आई डोंट नो कितना कैसा फुटेज आ रहा है, क्योंकि रास्ता जो है वो भी देख के चलना पड़ रहा है। तो दैट्स व्हाई कंसंट्रेटिंग मोर ऑन द रोड्स, बट ब्यूटी इज ऑन अ डिफरेंट लेवल। तो फिलहाल आगे जाएंगे एंड माय गॉड, फाइनली अभी तो लगता है एंड ऑफ द केव। थोड़ी देर पे आके फुटेज फुटेज लेते फिर बाहर जाते हैं। One second, please. So I finally came out of the cave. और तो जो भी फाइनली केम आउट ऑफ द केव, तो फिलहाल आगे जाएंगे। आई थिंक आगे और एक केव है, अगर है तो जाएंगे, नहीं तो वी विल एग्जिट ओवर देयर। So, I'll be going down and that's it. तो भाई मौसमी केव हो गया है। आई डोंट नो इफ आई एम प्रोनाउंसिंग द नेम राइट और नॉट, बट द स्पेलिंग इज MAWSMAI, ठीक है। तो जो भी है, तो फिलहाल ये कंप्लीट कर लिया है। दो केव थे, एक कंप्लीट किया, एक में नहीं गए क्योंकि वी नीड टू लीव, वी आर रनिंग लेट नाउ, राइट नाउ इट्स 9:30 और हम लोगों को बहुत सारे जगह आज कवर करना है, इसलिए वी आर लीविंग। तो फिलहाल गाड़ी में जाते हैं और जाते हैं नेक्स्ट डेस्टिनेशन पर। सो लेट्स सी। নিচে জলটা বন্ধু ব্লু দেখ, তোমার গোবর আনো না। भाई साहब देखो, बेसिकली द थिंग इज, जो मैंने फॉल्स के बारे में बोला था, नाम कुछ नुआखाला ऐसा कुछ है, आई डोंट नो इफ आई एम प्रोनाउंसिंग इट राइट और नॉट, बट इधर पे आए हैं और व्यू तो एकदम एक नंबर है और फॉल्स नीचे, आई डोंट नो इफ यू कैन हियर द साउंड। तो फिलहाल फॉल्स दिखाते हैं और फिर इधर पे और कुछ देखने का नहीं है, अभी तो सूख गया है बट बारिश में पूरा ये फॉल्स रहता है। तो फिलहाल फॉल्स दिखाते हैं। तो ये रहा फॉल्स और कुछ देख रहे हैं, इधर पे पार्किंग वार्किंग है, व्यू भी अच्छा है, थोड़ा घूमेंगे फिर इधर से निकलेंगे टूवर्ड्स द सीक्रेट फॉरेस्ट। तो सीक्रेट फॉरेस्ट में मेन जो अट्रैक्शन वो है, तो सीक्रेट फॉरेस्ट में जाएंगे और इधर से अभी कितना बजा है अभी दिख भी नहीं रहा है, जो भी है। तो फिलहाल इधर से निकलते हैं और देखते हैं। You show you little baby bubbles, you know. फिलहाल आए हैं एलिफेंट फॉल्स पर, तो आई थिंक यू कैन हियर द नॉइज ऑफ द फॉल्स। तो फिलहाल नीचे जाएंगे और दिखाएंगे एलिफेंट फॉल्स, तो इसके बाद जाएंगे सीक्रेट फॉरेस्ट। तो यही है,
तो फिलहाल चलिए देखते हैं। तो भाई जैसे आप देख सकते हैं एंड आई एम प्रिटी श्योर यू कैन हियर दैट कि फिलहाल आ चुके हैं एलिफेंट फॉल्स पर। और फिलहाल जैसे आप लोगों ने फुटेज देखा हुआ है कि दैट इज़ द फॉल्स और फिलहाल मेरे पीछे ही है दिस वन इज़ द फॉल्स यू कैन सी ओवर हियर। तो ये रहा एलिफेंट फॉल्स। तो तीन फॉल्स है बेसिकली, इसके नीचे और एक है, उसके नीचे और एक है, बट आई डोंट थिंक इतना नीचे जाएंगे क्योंकि कल रूट ब्रिज जाके पैर में बहुत दर्द है फिलहाल। तो दैट्स वाई आई डोंट थिंक कि हम लोग जाएंगे नीचे जो और दो फॉल्स है उधर पर। आई थिंक वी विल बी रिटर्निंग फ्रॉम हियर एंड वी विल गोइंग टू द सीक्रेट फॉरेस्ट। तो फिलहाल जाते हैं और देखते हैं क्या कहते हैं, अगर जाएंगे तो दिखाएंगे, नहीं तो ऊपर जा जाएंगे। सो लेट्स सी। मैं खड़ा हूँ सेकंड फॉल्स के ऊपर, मेरे नीचे है सेकंड फॉल्स और इधर में भी एक छोटा फॉल्स है एज यू कैन सी। तो सेकंड फॉल्स तक उतरे हैं भाई, बहुत प्रॉब्लम हो रहा है पैर में, स्पेशली जो जॉइंट्स है उधर पे बहुत दर्द है। सो देखते थे, मैंने तो बोला था सेकंड फॉल्स तक नहीं आऊँगा पर आ गया। देखते थर्ड फॉल्स तक जाएंगे कि नहीं, अगर जाएंगे तो दिखाएंगे, नहीं तो इधर से बैक। तो फिलहाल थोड़ी देर इधर पे रुकते हैं, एक्सपीरियंस करते हैं, फिर निकलेंगे। सेकेंड एंड थर्ड वाटरफॉल। तो फिलहाल ऊपर जा रहे हैं गाड़ी के तरफ और जैसे मैंने बोला वी विल बी गोइंग टू द सीक्रेट फॉरेस्ट नाउ। तो फिलहाल ऊपर चढ़ते हैं, गाड़ी पे जाते हैं और जाते हैं सीक्रेट फॉरेस्ट। सो लेट्स सी। दिस इज द नेम ऑफ द फॉरेस्ट, मानफलंग गेसेड फॉरेस्ट। थोड़ा फील्ड वील्ड है उसके बाद फॉरेस्ट है। तो फिलहाल गोप्रो पे तब मेरे ऐसे काम पे आते हैं और फिर बात करते हैं। तो भाई फिलहाल जा रहे थी सेक्रेट फॉरेस्ट और मैं अपने इस जगह पर आ चुका हूँ। तो बेसिकली थिंग उधर पे खड़े होकर लग रहा था स्कॉटलैंड टाइप्स लग रहा था ये। तो और इसको स्कॉटलैंड ऑफ नॉर्थ ईस्ट बोला भी जाता है एंड आई नो भाई, मतलब खड़े होकर पूरा स्कॉटलैंड लग रहा था जगह को। तो हम लोग लिए है द हाफ ट्रैक और जो गाइड इज मैंडेटरी, तो हम लोग को पे करना पड़ा 300 rupees फॉर द गाइड और 100 rupees ओवरऑल, मतलब फ़ोन कैमरा ये सब मिला के 100 rupees, दैट इज़ 400 rupees टू एंटर। और गाइड ना ये इसलिए भी रिकमेंडेशन है क्योंकि मेरा जो पुराना, मतलब मेरा जो फ्रेंड्स लोग आए थे वो लोग बोला कि आप भीतर जाके घूम सकते हो, तो दैट्स वाई गाइड इज़ इम्पोर्टेंट। तो फिलहाल इधर पे ये फॉरेस्ट में जाएंगे हम लोग और एक्सप्लोर करेंगे। तो व्लॉग्स आई थिंक अभी तक आप लोगों को अच्छा लगा है, ऑल दी एपिसोड्स ऑफ क्या बोले मेघालय डायरीज, और ये भी अच्छा लगेगा आई एम प्रिटी श्योर। तो अगर लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो और अगर सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है मेरे चैनल पर तो सब्सक्राइब कर दो यार। तो जो भी है फिलहाल एंटर करेंगे फॉरेस्ट पर एंड लेट्स सी। तो फिलहाल एंटर कर चुके हैं द सीक्रेट फॉरेस्ट। तो पूरा फॉरेस्ट ही है, ऑब्वियस फॉरेस्ट ही होगा। तो
भाई, जस्ट एक्सपीरियंस द साइलेंस ओवर हियर. तो ये जो साइलेंस है, दिस इज ऑन अ डिफरेंट लेवल. तो बेसिकली आप जो वो जनरली लोग सिर्फ हम लोग जो बात कर रहे हैं उसका ही आवाज़ आ रहा है, उसके अलावा कोई भी आवाज़ नहीं है. तो वी आर ऑन अनदर पॉइंट. तो फिलहाल देखते ये क्या है. तो भाई देखो, बेसिकली द थिंग इज भीतर में जितना आप देखे म्यूजिक के साथ फुटेज, तो भीतर में शूटिंग का अलाउड नहीं था. मतलब जो इन्फॉर्मेशन था वो लोग नहीं चाहते कि बाहर के बोल में, क्योंकि बहुत सारे सीक्रेट इन्फॉर्मेशन है. जो गाइटा ही वॉज प्रिटी नाइस, वो मुझे बोला आप वीडियो लो, बट जो आपका इन्फॉर्मेशन है वो प्लीज़ आप शूट मत करो. एंड वी रिस्पेक्ट एवरी कल्चर्स क्या रूल्स एंड रेगुलेशंस. तो मैंने शूट नहीं किया, जितना हो सका मैंने शूट किया. तो यही है. एंड दिस इज द फॉरेस्ट एंड इट्स वेरी ब्यूटिफुल एंड वेरी डेंस. और भीतर बहुत बहुत सारी चीज़ें हैं. तो आर गाइड वॉज वेरी नाइस विथ अस. तो फिलहाल इधर का तो हो गया है. तो फिलहाल इधर से निकलेंगे हम लोग और वी विल गोइंग टू शिलोंग राइट नाउ. तो फिलहाल जाते इधर से निकलते हैं एंड लेट्स सी. तो फिलहाल इधर से निकलेंगे, तो जल्दी जल्दी गाड़ी पर जाएंगे कि सब कुछ जम चुका है. सो लेट्स गो.